तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, नया खांसी हो, पुराना खांसी हो या किसी भी तरह का खांसी हो, मात्र आप 5 मिनट में ठीक कर सकते हैं। जी हाँ, आयुर्वेद में एक जड़ी आता है गेंठी मध का। मात्र एक छोटा सा लकड़ी ले गेंठी मध का और वो मुंह में डाल के रखें। सिर्फ 5 मिनट में आपका खांसी दबना शुरू हो जाता है और ठीक होना शुरू हो जाता है। और जितना भी बलगम आता है उसको थूक देना चाहिए। इससे आपका खांसी तुरंत एक दिन में रातों रात आराम हो जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।